स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे स्टडी कोर बाय एके। और आज हम ज्योग्राफी के टॉपिक यूनिवर्स एंड सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। ये वीडियो पार्ट में आएगा, इसलिए इस वीडियो का पहला पार्ट है। हम सबसे पहले सेलेसियस बॉडी के बारे में जानते हैं। सेलेसियल बॉडी वो होती है जो हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर जो भी चीज़ें हैं वो सब सेलेसियल बॉडी है। जैसे स्टार्स हो गया, प्लैनेट्स हो गया, मून्स हो गया या फिर एस्ट्रॉइड कॉमेट जो भी है। मतलब सिंपल टर्म में ये है कि जो भी चीज़ें हमें रात में आसमान में दिखाई देती हैं वो सब सेलेस्टियल बॉडी होती हैं, और ये अलग अलग साइज के अलग अलग कंपोजिशन से होती हैं। प्लैनेट्स के बारे में जानेंगे। प्लैनेट्स वो बॉडी होती हैं जो सन के कंटिन्यूसली रिवॉल्व करती रहती हैं। हमारे सोलर सिस्टम में कुल 8 प्लैनेट हैं, और इनका सीक्वेंस साइज के सीक्वेंस में ये है कि सबसे बड़ा होता है जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर यूरेनस, फिर नेपट्टून, फिर अर्थ, फिर वीनस, मार्स, फिर मरकरी। और इनका सीक्वेंस जो डिस्टेंस होता है सन से वो ये है कि सबसे पहले मरकरी आता है, फिर वीनस, फिर मार्स, फिर जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर यूरेनस और फिर नेपट्टून। और इनमें से जो हमारे शुरुआत के जो 4 प्लैनेट होते हैं, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, इन्हें हम टेरेस्ट्रियल प्लैनेट कहते हैं। और बाकी जो 4 प्लैनेट होते हैं जैसे जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपट्टून, उसे हम गैसियस प्लैनेट कहते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ देता है कि इन चारों में से गैसियस प्लैनेट कौन है या फिर टेरेस्ट्रियल प्लैनेट कौन है। ठीक है। और इन इन सारे प्लैनेट्स में ये जो 3 प्लैनेट्स होते हैं जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस, इनके पास स्मॉल रिंग्स होती हैं अराउंड देम, जो कि स्मॉल डेब्रिस से बनी हुई होती है। हम इन प्लैनेट्स को 2 ग्रुप में क्लासिफाई कर सकते हैं, इनर ग्रुप और आउटर प्लैनेट्स। ये दोनों प्लैनेट्स आपस में एस्ट्रॉइड बेल्ट की वजह से सेपरेटेड रहते हैं। जो इनर प्लैनेट्स होते हैं उन्हें हम टेरेस्ट्रियल या फिर रॉकी प्लैनेट भी कहते हैं। इनमें होते हैं मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स। ये सारे प्लैनेट्स सन के बहुत पास होते हैं, और इनके पास बहुत ही कम मून होता है, या फिर किसी किसी प्लैनेट के पास तो कोई मून नहीं होता है, नेचुरल सैटेलाइट नहीं होता है। इनका कोर मोल्टन मेटल का बना होता है, और ये बहुत तेज मूव करते हैं, और इनका जो रेवोल्यूशन का पीरियड होता है वो बहुत ही छोटे समय के लिए छोटा होता है। इसी पे देखते हैं कि हम आउटर प्लैनेट्स को हम कहते हैं जोवियन और गैसियस प्लैनेट। इनमें होते हैं जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपट्टून। ये सन से बहुत फार होते हैं, और इनके पास लार्ज नंबर ऑफ नेचुरल सैटेलाइट्स होते हैं। ओके। और इनके प्लैनेट के अराउंड रिंग होता है, और ये बहुत ही धीरे मूव करते हैं, और इनका रेवोल्यूशन का पीरियड भी बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। अब हम सारे प्लैनेट्स के बारे में एक ही करके पढ़ेंगे। जो हमारे सोलर सिस्टम का जो सबसे पहला प्लैनेट होता है वो होता है मरकरी। मरकरी हम क्लोजेस्ट प्लैनेट है सन के, और ये एक्सट्रीमली हॉट प्लैनेट है, और ये हमारे सोलर सिस्टम का सबसे स्मॉलेस्ट प्लैनेट भी है। मरकरी के पास कोई सैटेलाइट नहीं है, कोई भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं है, और मरकरी पे लाइफ पॉसिबल नहीं है क्योंकि उसके पास कोई एटमॉस्फेयर नहीं है। और मरकरी सबसे ज़्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ सनलाइट रिसीव करता है, बट इसका एल्बिडो अर्थ से कम होता है, इसकी वजह से इसकी ब्राइटनेस लेस हो रहती है। हमारे सोलर सिस्टम का जो दूसरा प्लैनेट है वो है वीनस। वीनस हमारे सोलर सिस्टम का सेकंड प्लैनेट है, और ये हमारे अर्थ से दिखने वाली थर्ड सबसे ब्राइटेस्ट ऑब्जेक्ट है आफ्टर मून एंड सन। ओके। हम वीनस को इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं। ये रोटेट करता है ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में, और वीनस सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट है हमारे सोलर सिस्टम का, मरकरी से भी हॉटर। ओके। ये हमेशा याद रखिएगा। और वीनस सराउंडेड होता है एक थिक क्लाउड के, H2SO4 के, और इसी वजह से इसे हम वेल्ड प्लैनेट कहते हैं। वेल मीन्स होता है जो अनक्लियर, सही से दिखे ना, वैसा प्लैनेट। और वीनस को हम अर्थ का ट्विन भी कहते हैं क्योंकि इसका ये सिमिलर साइज का और सेम मास का होता है, और ये रोटेट करता है क्लॉकवाइज यूरेनस की तरह। वीनस के यहाँ कोई वाटर नहीं है और कोई सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं है। हमारे सोलर सिस्टम का जो थर्ड प्लैनेट होता है वो होता है हमारा अर्थ। हमारा अर्थ एक बहुत ही यूनिक और डेंसेस्ट प्लैनेट है, और साइज में देखा जाए तो ये सोलर सिस्टम का 5th सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट भी है। ये एक लौता ऐसा प्लैनेट है जिसमें लिक्विड वाटर सरफेस पे होता है, और हम अर्थ को ब्लू प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं। अर्थ का मास होता है 5.9722 इंटू 10⁻24 kg। पाइथागोरस वो एक ग्रीक फिलोसोफर, वो पहले थे जिन्होंने सजेस्ट किया था कि अर्थ का जो शेप है वो ग्लोब की तरह, बट एक्चुअली अर्थ एक कोई परफेक्ट नहीं है, बट ये
बहुत क्लोज है स्पीयर के शेप के। साइंटिफिकली मतलब कि अर्थ का जो पोल होता है वो फ्लैट है और जो मिडिल है वो बल्ज हुआ है, और इस शेप को हम कहते हैं ऑब्लेट स्पेरॉइड। और सन का बहुत ही ह्यूज ग्रेविटेशनल पुल हमारे अर्थ को ऐसे शेप में रखा हुआ है, बट जो अर्थ का ग्रेविटेशनल पुल है वो हमें सन से मर्ज करने से बचाता है। हमारे सोलर सिस्टम का जो चौथा प्लैनेट है वो है मार्स। मार्स को हम रेड प्लैनेट कहते हैं, और रेड प्लैनेट हम इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसमें आयरन रिच रेड सॉइल और पिंक स्काई होती है। मार्स के दो सैटेलाइट्स हैं, फोबोस एंड डीमोस। और डीमोस जो है वो सबसे स्मॉलेस्ट सैटेलाइट है, ये हमेशा याद रखिएगा, ये कोई क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है। और जो निक्स ओलंपिया है, ये एक वॉल्केनिक माउंटेन है जो मार्स पे पाया जाता है, जो कि हमारे माउंट एवरेस्ट से 3 गुना ज़्यादा बड़ा है। और हमारे मार्स के एटमॉस्फेयर को स्टडी करने के लिए नासा ने क्यूरियोसिटी रोवर और इसरो ने मंगलयान 1 और मंगलयान 2 को भी लॉन्च किया था। आज का वीडियो यहीं तक है। इसके आगे पार्ट में हम सारे गैसेस प्लैनेट और भी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, इस वीडियो के अगले पार्ट में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, और डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोज़ के लिए, ताकि हम और मोटिवेट होकर आगे भी वीडियो बनाते रहें।